અમદાવાદ શહેરના રફતાર ગુજરાતના ચીફ ફિન એડિટર મુકેશભાઈ ગોયલ કે જેઓની ન્યૂઝ ચેનલનું કામ કેટલાક સોશિયલ મીડિયાના લોકો દ્વારા બદનામ કરવામાં આવી રહ્યું છે જેને લઈને પ્રેસ કોન્ફરન્સનું આયોજન કરવામાં આવ્યું રફતાર ગુજરાતના ચીફ ફિન એડિટર મુકેશ ગોયલ દ્વારા જણાવવામાં આવ્યું હતું કે અમદાવાદ ક્રાઇમ બ્રાન્ચના નામથી રુસ્કર પઠાણ નામની મહિલા દ્વારા સાથે જ બોગસ પીએસઆઈના નામથી ખોટી રીતે ધમકી આપતો ઓડિયો સિકંદર અલીનો વાયરલ થતા એક એઆર ભારત ન્યૂઝ બે સૌરત સૈયદે ફ્લેશ હેન્ડ લાઈવ ન્યૂઝ દાહરતા કરતા દ્વારા ખોટી રીતે રફતાર ગુજરાતનું નામ ઉમેરીને ખોટી રીતે એડિટિંગ કરી રફતાર ગુજરાતને બદનામ કરવાની કોશિશ કરી રહ્યા હોવાનું જાણવા મળેલ છે અને અમારા સ્ટિંગર નાસીર અને પઠાણ દ્વારા જે આ ખોટા રેકોર્ડિંગની વાત કરવામાં આવી હતી તે રેકોર્ડિંગમાં કોઈ પણ પ્રકારની અંદર રફતાર ગુજરાતનું નામ ન હતું તેમ છતાં પણ એ ભારતના સારી રફિક ડોર સૌરદ તે ફ્લેશ હેન્ડ લાઈવ ન્યૂઝ કે જો અમારી રફતાર ગુજરાત ન્યૂઝનું નામ બદનામ કરી રહ્યા છે જેના માટે આ બંને ન્યૂઝ તંત્રીઓને નોટિસ તેમજ માનહાનિનો દાવો પણ નોટિસ

सबसे पहले तो आप सभी अपने बिजी शेड्यूल में अपने यहाँ पे समय निकाला और आप आए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद तय दिल से शुक्रिया आप लोग देख रहे होंगे पिछले पंद्रह बीस दिन से कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स सामाजिक तत्व कुछ चैनल के जरिए न्यूज चैनल हमारा रफ्तार गुजरात का नाम बदनाम कर रहे हैं तो आज ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने रखी है आज उसी की क्लैरिफिकेशन और उसके पीछे क्या है वही सब चीज़ें बताने के लिए हमने रखी है तो सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि कोई भी न्यूज़ चैनल चाहे वो मेरा न्यूज़ चैनल हो आप लोगों का हो कोई भी न्यूज़ चैनल किसी भी तरीके से क्राइम करने को बढ़ावा नहीं देता है हमारा मीडिया जो है वो एक आईना है दर्पण है जो हम लोगों तक पहुंचाते हैं अपने मीडिया के थ्रू प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो इसका हमको अगर हम सही यूज़ करते हैं तो उसके लिए हम प्रशासन तक जनता की आवाज़ को पहुंचाते हैं और एक सभी को न्याय मिले किसी के साथ भी गलत हो रहा हो उसको न्याय मिले हमारा ये एक दायित्व होता है ये कर्तव्य होता है तो ऐसे में कुछ लोग जो है कहीं ना कहीं आज हम देखते हैं किसी भी डिपार्टमेंट में आज कुछ ना कुछ लोग गलत होते भी हैं चाहे वो अगर हम बात करें कहीं पुलिस डिपार्टमेंट में हो या मीडिया में हो कहीं पे भी लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि हम उस पर्सन को लेके हम कोई भी मीडिया को या कोई भी बैनर को बदनाम करें तो ये सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा जो ये एफ हुई है जो दो बंदों पे नाजिब पठान और उषार पठान इसको लेके काफ़ी विवाद चल रहा है और इसमें ये दिखा रहे हैं कि ये रफ्तार गुजरात रफ्तार गुजरात रफ्तार गुजरात के रिपोर्टर मतलब जो फरियादी है उसको बाकी कुछ नहीं पता लेकिन रफ्तार गुजरात का नाम उसको कंठस्थ याद हो गया है बेसिकली उसको ये नहीं पता कि उसके साथ प्रॉब्लम क्या हुई है लेकिन उसको रफ्तार गुजरात दस बार बोलना है वो उसको ऐसा पट्टी पढ़ा के बुलवाया जा रहा है और जो ये पर्सन है जो फ्लैश एंड लाइव करके जो सन्नी शोरत करके बंदा है मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो नाजिम पठान है ये पहले उसी के साथ में ही काम करता था और आप लोगों को मैं सबको यह चीज़ शेयर भी कर दूंगा इसके अंदर में उसके जो आईडी कार्ड जो फ्लैश एंड के थे उस पे नाजिम पठान का फोन नंबर तक मेंशन था तो उन लोगों के पर्सनली इश्यूज के चलते कुछ इश्यूज आपस में हुए वो वहाँ से निकला वो स्टिंगर तरीके से काम करता है और उन्होंने रफ्तार गुजरात का दिखा रहे हैं स्टार क्राइम चैनल का उसका आईडी कार्ड है प्रेस आईडी कार्ड है रफ्तार गुजरात का कोई आई कार्ड इशू नहीं किया हुआ क्योंकि ऑलरेडी उसके पास में स्टार क्राइम का आई कार्ड था अभी तीन चार दिन पहले स्टार क्राइम ने उसको अपना एक सोशल मीडिया पे डाल के कि भाई अब हमारा वो स्टार क्राइम का रिपोर्टर नहीं रहा ये एक उन्होंने एक नोटिस भी जाहिर किया है तो वो स्टार क्राइम का एक रिपोर्टर था उसके अलावा वो अहमदाबाद पोस्ट में भी काम करता था तो और दूसरी जो रिपोर्टर जिसको हमने स्टिंगर तरीके से हायर किया रुखसार पठान वो भी फुल टाइम रक्षक सेवा समिति एन जी पे काम करती है एज ए स्टिंगर हमने उसको 13 दिसंबर 2024 को हमने उसको ये हम पूरा फॉर्मेलिटीज का फॉर्म के साथ में हमने उसको एज ए स्टिंगर रखा था जो हम स्टोरी बेस के ऊपर जैसी स्टोरी होती थी जो तो बेचते थे हम चलाने लायक होती तो हम चलाते नहीं तो नहीं चलाते ये हमारा पूरा फॉर्म है जिसके अंदर में हमने क्लियरली मैंशन किया हुआ है कि अगर कोई भी इलीगल एक्टिविटी या कोई भी मांगनी है किसी भी तरीके की अगर आपने कोई भी गलत चीज़ की तो आपको इमीडिएट बेसिस पे टर्मिनेट कर दिया जाएगा तो जैसे ही 9 जनवरी को हमारी नॉलेज में जब आया कि कोई ऑडियो क्लिप वायरल हुई है जिसके अंदर में उन्होंने अपनी आइडेंटिटी को चेंज करके और पी क्राइम बनके उन्होंने कोई किसी को धमकाया या कोई भी उन्होंने बात की तो हमने इमिडिएटली दस तारीख को उनको सस्पेंड और टर्मिनेट करके उनका आईडी कार्ड जो रुखसार को इशू किया हुआ था नाजी पठान को कोई आईडी कार्ड इशू नहीं किया हुआ था राजीव पठान के पास में हमारा माइक आईडी था वो हमने उससे ले लिया और उनको हमने बोल दिया कि हमारा अब आपका रफ्तार गुजरात से कोई लेना देना नहीं है उसके अलावा उसके बाद में उन लोगों ने हमारी जो रजिस्टर्ड लोगों है हमारा रफ्तार गुजरात का उसको उन्होंने एडिट करके और वॉइस के साथ में मेन स्क्रीन पे माइक लोगों के साथ और नीचे रफ्तार गुजरात का बॉय रिपोर्टर ने मांगनी की इस तरीके की स्टेटमेंट्स उन्होंने लिखी जब हमने उनसे क्लैरिफाई किया कि भैया रफ्तार गुजरात का इससे कोई लेना देना नहीं है तो उन्होंने इनडायरेक्टली वे में हमारे को धमकी दी और उन्होंने कुछ टाइम के लिए आठ दस घंटे के लिए उन्होंने बैनर चेंज करके दूसरी न्यूज भी चलाई क्योंकि मेरा रफ्तार गुजरात के साथ साथ मेरा कपड़े का भी व्यवसाय है, है जो सफलवन मार्केट में है तो उनको ये बात ऑलरेडी पता थी सनी भाई को तो इनडायरेक्टली वे में आ, उन, उनकी कुछ डिमांड थी या इंडायरेक्टली में हमारे को वो कोई मैसेज देना चाहते थे फिर उन्होंने आठ दस घंटे के बाद में वापस से वो जो उन्होंने प्राइवेट की थी उसको न्यूज को उन्होंने पब्लिक कर दिया सो so, सबसे मेन चीज क्या है हमने उनको ये बोला कि भैया इसमें रफ्तार उन्होंने जो ऑडियो क्लिप हमने सो सुनी उसमें उन्होंने महिला ने जो रुखसार पठान है उन्होंने पी क्राइम ब्रांच बन के बात की उसके अंदर में रफ्तार गुजरात का नाम दूर दूर तक कहीं भी नहीं है तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि भाई रफ्तार गुजरात को इसमें क्यों हाईलाइट किया गया उन लोगों रफ्तार गुजरात का आज वो स्टिंगर तरीके से थे और दूसरा आप सभी पत्रकार भाइयों से ये ये गुजारिश भी है कि आज जर्नली अगर हम देखते हैं कि कोई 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 भी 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 आज आज रिपोर्टर तरीके या कोई भी, किसी पद भी पे अगर आज कोई भी पत्रकार काम करता है तो अगर वो कुछ भी गलती करता है तो हमारा दायित्व तो ये बनता है कि जो हम उसके ओनर है या चैनल हेड है उसको हम ये चीज पहले इंटीमेट करें कि भैया तुम्हारा बंदा इस तरीके की हरकत कर रहा है जो इलीगल है नमस्कार મારું નામ પ્રમોદ ગુપ્તા એડવોકેટ સિનિયર લોયર છું ગીકા સીટીસી વકીલાત કરું છું અમારા રફતાર ગુજરાતના ચીફ એડિટર મુકેશભાઈ ગોયલે જે આપણી આપણે સમક્ષ જે વાત મૂકી છે જે એમની બદનામી થઈ છે સોશિયલ મીડિયા મારફતે બે ન્યૂઝ ચેનલ એ આર ભારત ન્યૂઝ કે જેઓએ પંદર એક પચીસના રોજ ન્યૂઝ ખોટી રીતે ચલાવેલી કોઈપણ જાતના આધાર વગર પછી ફ્લેશ હેટ લાઈવ ન્યૂઝ એમને અગિયાર એક પચીસના રોજ અમારા આ રફતાર ગુજરાતના ચીફ એડિટર મુકેશ ગોયલના વિરુદ્ધમાં ખોટી ન્યૂઝ ચલાવીને કોઈ પણ જાતના આધાર વગર કે જેઓ એમના જે ફ્રી પેલા માણસો બે જણા હતા પઠાણ નાજી તથા પઠાણ ઉત્તર એ આપણે સ્ટ્રેન્ગર આપણી ભાષામાં કહેવાય મીડિયાની ભાષામાં એ અમારા કાયમી એમ્પ્લોય નથી એ ખાલી મીડિયામાં જઈને મીડિયા કવરેજ કરે તો એનાથી એમની જવાબદારી થતી નથી કોઈ મીડિયાની કોઈ મીડિયાનું એમ્પ્લોય જાય અને કઈ બીજું કૃત્ય કરીને આવે એમાં કોઈ આપણે ન્યૂઝ ચેનલ એનો જવાબદાર લીગલી થતો નથી જો તમે આ વિડીયો ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો સત્તરે આઝાદી સમાચારોની